मजा आई लाइक सब्सक्राइब जरूर कराना। एक दिन चिंटू ने ऑनलाइन डेटिंग ऐप डाउनलोड किया। पहली मैच मिली लड़की ने लिखा, मुझे सच्चे और ईमानदार लोग पसंद हैं। चिंटू ने तुरंत लिखा, मैं तो इतना ईमानदार हूं कि मां से आज भी पॉकेट मनी लेता हूं। लड़की ने जवाब दिया, वाह प्यारे लगते हो। मिलने का तय हुआ। चिंटू साइकिल पर फूल लेकर पहुंचा, पर लड़की कार में आई और बोली, ओह तुम स्कूल जाते हो क्या? चिंटू बोला, नहीं मैं इको फ्रेंडली बॉयफ्रेंड हूं। लड़की हंसी नहीं रुकी और चिंटू अब नेचर लवर इन्फ्लुएंसर बन गया।